बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज हम अजवाइन के साथ हाजमा फक्की बनाने लगे हैं। ये हाजमे के लिए बहुत यूज़फुल है और हम इसे बतौर कावा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए हमें जिन अज्जा की ज़रूरत है, 1 पाव सौंफ, 1 पाव अजवाइन, आधा पाव हमें सफ़ेद ज़ीरा और आधी ही प्याली हमें काले नमक की चाहिए। एक पैन गरम कर लें, उसमें आधा कप ज़ीरा डाल दें। आंच बिल्कुल धीमी रखें और इस ज़ीरे को गोल्डन ब्राउन तक होने तक पकाना है। ये फक्की मौसम सरमा और गर्मा दोनों में बहुत मुफीद है। ये हमें नज़ले ज़ुकाम से भी बचाती है और पेट के अमराज, ख़ासकर हाजमे के लिए और गैस के लिए बहुत मुफीद है। इसको ज़ीरे को बिल्कुल लाइट ब्राउन करना है और आंच बिल्कुल ही धीमी रखनी है। अब साथ में ही इसमें आप अजवाइन डाल दें और इसे भी धीमी आंच पर पकाना है। दोनों चीज़ों को हमने लाइट गोल्डन ब्राउन तक करना है। ये मेरी आज़मूदा फक्की है। मैं इसे घर में ज़रूर बना के रखती हूँ, बच्चों को, बड़ों को, जिसको भी ज़रूरत होती है तो हम इसे यूज़ में लाते हैं। वैसे ये हमारे डेली यूज़ में ही इस्तेमाल होती है। बस एक दफ़ा बना कर इसको रख लें, ठंडा होने पर पीस लें और 1 से 2 माह के लिए स्टोर कर लें। अब इसको निकाल लें। सफ़ेद ज़ीरा और अजवाइन को निकाल लें और ठंडा कर लें। अब दोबारा से एक पैन गरम करें, उसमें 1 पाव सौंफ डालकर धीमी आंच पर गोल्डन ब्राउन कर लें। सौंफ भी हमारे पेट के लिए बहुत अच्छी होती है। इससे हाजमा भी अच्छा होता है और गैस की और दूसरी प्रॉब्लम्स हल होती हैं। आप इस फक्की को वैसे भी खा सकते हैं और नीम गर्म पानी में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपकी अपनी मर्ज़ी है जिस तरह आपने इस्तेमाल करना है। सौंफ ब्राउन हो चुकी है हमारी। अब ये अजवाइन और ज़ीरा, इसको ठंडा होने पर छान लें। इससे जो भी डस्ट इसमें होगा वो निकल जाएगी और इसको साफ़ कर लें। अब साथ ही इसमें आप सौंफ शामिल कर लें और इनको मिक्स कर लें। हमारी ये चीज़ें अब ठंडी हो चुकी हैं। इसे मिक्सी में आप मिक्स कर लें। काला नमक आप अपनी मर्ज़ी का डाल सकती हैं। वैसे काला नमक भी जो है हेल्थ के हिसाब से अच्छा होता है। ये भी हाजमा अच्छा करता है। अगर तो ब्लड प्रेशर वगैरह की नहीं है प्रॉब्लम तो आप इसको अपनी मर्ज़ी से जितना चाहे ऐड कर सकते हैं। मैंने थोड़ा कम यूज़ किया है। अब इसे आप ग्राइंडर में पीस लें। बिल्कुल बारीक पीसना है। अच्छी तरह ढक्कन लगा लें, टाइट कर लें ढक्कन को।
और इस मिक्सी में अच्छी तरह पीस लें। इसे बहुत अच्छी तरह पीसना है। ये देखें, ये पाउडर फॉर्म में आ गई है। अब इसे किसी बर्तन में निकाल लें। हमारी फक्की रेडी हो चुकी है। बाकी का भी जो मिक्सचर है वो भी आप ग्राइंड कर लें। अब 1 गिलास या 1 कप नीम गर्म पानी का ले लें। याद रहे कि पानी नीम गर्म होना चाहिए। इसमें 2 चम्मच डालकर हल कर लें। ये आपकी मर्ज़ी है, आपने 1 चम्मच लेना है, ये 2 लेने हैं। इसको डालकर मिक्स कर लें और दूसरे कप में अच्छी तरह मिक्स करने के बाद दूसरे कप में आप इसको छान लें। इससे ये होगा कि इसका एक्स्ट्रा जो गुदा वगैरह है वो साइड पर हो जाएगा और हमें सिर्फ पानी पीने को मिल जाएगा इसका। एहतियात के साथ आप इसको दूसरे कप में उंडेल लें। और ये साइड पर कर दें। जितना नीम गर्म पानी होगा ये उतनी ही जल्द फ़ायदा देगी। गर्मी हो या सर्दी, आप इसको डेली यूज़ में इस्तेमाल करें। इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। जी फ्रेंड्स, ये देखें, हमारी अजवाइन फक्की तैयार है। इसे ज़रूर बनाइएगा, दुआओं में याद रखिएगा।